friends, welcome back to my channel Yoshika's Kids Planet. I hope so you all are good. चलिए तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आजकल जो पेरेंट्स होते हैं वो थोड़ा सा ये कंसर्न दिखाते हैं कि बच्चा लिखना तो सीख गया है लेकिन वो पढ़ना कैसे सीखेगा। तो पढ़ने के लिए अब छोटे छोटे बच्चे हैं तो उनको पहले लिखना हम सिखाते हैं, उसके बाद भी हम सिखाते हैं कि बच्चा किस तरीके से पढ़ सकता है। तो उसके लिए आज जो मैं वीडियो लेके आई हूँ वो बहुत इंटरेस्टिंग है और शायद मेरे हिसाब से पेरेंट्स को बहुत हेल्पफुल होगा वो वीडियो। आप वीडियो को लास्ट तक देखें, ये मेरी रिक्वेस्ट है। उसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे कि आपके पास नई नई जितनी भी वीडियोस है वो आती रहे। तो आज का जो वीडियो है हमारा वो होगा फोनिक साउंड के ऊपर, जो हम छोटे छोटे जब लेटर्स मिला करके, जैसे कि ABCD को किसी भी वॉवल और प्लस कॉन्सोनेंट के साथ मिला करके जब हम कोई भी 3 वर्ड या 2 वर्ड वाला कोई भी वर्ड बनाते हैं और उसको जब प्रोनाउंस करते हैं तो उनको हम मिला करके जो बोलते हैं वो फोनिक साउंड से बनता है। तो चलिए आज हम वीडियोस बनाएंगे फोनिक साउंड के ऊपर। लेट्स स्टार्ट। तो ये रहा हमारा फोनिक साउंड का एक मैंने प्रिपेयर कर लिया है, यहाँ Z तक पूरे कर्सर में लिखे हैं मैंने। अब देखिए जैसे ये A है तो A का साउंड कैसा लगा? A, तो ये हिंदी वाला ये A। अब इससे हमारा एप्पल भी बनता है, आंट भी बनता है, बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं। अब एप्पल देखेंगे तो देखिए एप्पल, ये देखिए आ रहा है ना ये। तो ये फोनी साउंड क्या निकलेगा इसका? ए। बी का निकलेगा ब, बॉल, बैट, बॉल। अब देखिए सी का क। कोई भी हम जब सी से रिलेटेड कोई भी वर्ड बोलते हैं तो हम कैसे बोलते हैं? कैट। तो क्या आया? क, कैट, कैप। तो सी का क्या हुआ? का हुआ। अब डी का ड, डी का ड, जैसे डॉल, डॉग। अब ई का होगा ए, ये ए हो गया ए का, और ई का ए। तो एग, एलिफेंट। अब एफ का फ, बोलते ना फैन, फिश। तो फ निकल रहा है फ, तो फैन, फिश। अब जी का क्या होगा? जी का होगा ग, ग से गमला जो होता है, ग, गन, ग्रेप्स, कुछ भी लिख सकते हैं आप। अब एच का देखिए, एच का होगा ह, ह से हैंड। जब हम इंग्लिश में बोलते हैं तो हिंदी से ही निकल के आते हैं वर्ड्स। तो हैंड, हॉट, सॉरी यू, हैट। अब आई का देखिए, आइस, इंक, आइसक्रीम। जे का ज, जैसे जग। और बहुत सारे वर्ड्स आप लिख सकते हैं जेड से, जैकेट। ये तो हमारा ए से लेकर जे तक हो गया। ये हो गए हमारे फोनिक साउंड। अब बात करते हैं आगे के लेटर्स के बारे में। के। अब के के लिए भी क निकलता है। आपको ध्यान देना होगा, सी के लिए भी क है और के लिए भी क होता है। तो काइट, कंगारू। अब एल के लिए ल, लाइन, लैम्प। एम के लिए म, मैन, मैंगो, मैथ, कुछ भी ले सकते हैं आप। तो म निकल रहा है।
एन के लिए न, तो नेल, नेस्ट, को भी वर्ड ले सकते हैं। अब ओ के लिए ओ, आउल, ऑस्ट्रिच, कुछ भी ले सकते हैं आप, कोई सा भी वर्ड। अब देख रहे हैं आप इसमें ओ निकल रहा है, आउल, ऑस्ट्रिच, बड़े ओ की बात निकल रही है यहाँ पे। पी, प, पेन, पेंसिल, पैरट। अब क्यू, क्यू के लिए क्या करना है, क, व, तो ये आधा क और व, क्वीन, ठीक है। आर, देखिए आर के लिए र, तो र के लिए जैसे हम बोलेंगे रोज, तो र निकल रहा है रोज, रैट। एस, एस के लिए सा, सन, शिप। उसी तरीके से देखिए टी, टी के लिए ट, ट, टाइगर, टैप। अब बताते यू की, यू के लिए अ। अब आप कहेंगे अ कैसे, ऊ या ऊ क्यों नहीं आया, लेकिन आप जब आप कोई भी इंग्लिश का वर्ड प्रोनाउंस करते हैं यू से रिलेटेड तो हमेशा अ निकलता। अम्ब्रेला, ठीक है, ये देखिए अ निकलता है इसमें, अ, अम्ब्रेला, ठीक है। आगे चलिए, वी के लिए व, वैन, वैनिश। नेक्स्ट डब्लू, डब्लू के लिए वा, वॉच। एक्स के लिए क और आधा स, एक्समस, एक्स-रे। वाई के लिए य, आप याक, याच। जेड के लिए ज। अब देखिए क्या डिफरेंस है जे और जा में, जे है जो उसके लिए जा है, और इस जेड के लिए ज नुक्ता लगाएंगे नीचे। आपने अगर पढ़ा हो तो कोई भी अगर किसी भी वर्ण के नीचे ये नुक्ता लगता है तो उसकी आवाज थोड़ी सी चेंज हो जाती है। जैसे कि जा, ये जा आप नॉर्मली लिखे जा, नुक्ता लगता ज, तो ज़ेब्रा, जिप। तो ये हमारे सारे क्या हो गए, फोनिक साउंड। अब आप इससे क्या कर सकते हैं, बच्चे को पढ़ना सिखा सकते हैं। आप जैसे कि कोई भी 2 और 3 लेटर वाले कोई भी वर्ड बना कर देते हैं तो बच्चा फिर मिला मिला के पढ़ सकता है। और नाम भी, जब हम किसी बच्चे का नाम या किसी भी पर्सन का नाम लेते हैं तो इन्हीं से रिलेटेड बनता है। जैसे कविता, तो कविता के लिए अब के लिए जैसे कविता है तो यहाँ पे के आएगा, हमें पता है के। फिर वी, अब ये मैं आपको बाद में समझाऊंगी क्योंकि इसमें अभी आ की मात्रा और जो मात्राएं होती हैं वो मैं हिंदी वाले पैटर्न में लेकर आऊंगी, इसलिए मैं अभी इसको छोड़ रही हूँ। बाकी अभी आपको यही समझना है कि बच्चे को जो वर्ड्स कराने हैं वो इसी के पैटर्न के अनुसार चलेंगे तो बच्चे आसानी से सीख पाएंगे 2 और 3 लेटर्स वाले वर्ड्स। फिर धीरे धीरे इजी टू हार्ड से चलेंगे हम लोग, तो धीरे धीरे हम बड़े वर्ड्स भी लेना स्टार्ट कर देंगे। तो ये है हमारे फोनिक साउंड के A to Z तक सारे मैंने लेटर्स के फोनिक साउंड्स बता दिए हैं। तो आई होप सो कि आपको मेरी जो ये वीडियो
है फोनिक साउंड के ऊपर आपको इंटरेस्टिंग भी लगी होगी, समझ में भी आया होगा कि हम बच्चे को लिखने के साथ साथ में पढ़ना कैसे सिखा सकते हैं। क्योंकि लिखना तो आ गया बच्चे को, क्योंकि हम थोड़ा प्रेशर देकर भी बच्चे को लिखा सकते हैं। तो लिखना तो इतना ज्यादा टिपिकल नहीं होता है बच्चे के लिए, लेकिन उसके लिए पढ़ना वो थोड़ा प्रॉब्लम कर देता है। तो आप जैसे छोटे छोटे वर्ड्स बना करके और ये फोनिक साउंड जैसे उसको समझाएंगे तो वो धीरे धीरे जो पढ़ना भी सीख जाएगा, रीडिंग स्किल भी उसका अच्छा होगा। क्योंकि रीडिंग जब हमारा अच्छा होता है तभी हमारा राइटिंग स्किल भी अच्छा होता है। आई होप सो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दें, शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, जिससे कि आपके पास मेरी वीडियो की नई नई नोटिफिकेशंस पहुंचते रहे। थैंक यू वेरी मच।